मोरिंगा, जिसे हम सहजन और ड्रम स्टिक भी बोलते हैं, ये एक मिरेकल ट्री है क्योंकि इसके हर एक पार्ट में हेल्थ का खजाना छुपा है। वेलकम टू डे 31 ऑफ 100 डेज डेली हेल्दी हैक्स। सो अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो अपने चाहने वालों तक ज़रूर शेयर कर देना। मोरिंगा एक नेचुरल मल्टीविटामिन है। इसमें होता है विटामिन ए, जो कि हमारे आँखों के लिए और स्किन के लिए परफेक्ट होता है। दूसरा है विटामिन सी, जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। तीसरा है आयरन और कैल्शियम, जो कि हमारे बोन को मजबूत बनाता है और हमें एनर्जी भी देता है। और सबसे बड़ी बात, इसमें होता है एंटीऑक्सीडेंट, जो कि हमारे बॉडी से नेचुरली टॉक्सिन को बाहर निकालता है। और इस मोरिंगा का थेराप्यूटिक प्रॉपर्टीज़ भी होता है, जैसे कि ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, ब्लड शुगर लेवल को कम करता है और स्किन को ग्लो भी देता है। तो डेली आप मोरिंगा लीफ पाउडर 1 चम्मच पानी में डाल के पिए, फिर देखिए नेचुरली बॉडी डिटॉक्स भी होगा और एनर्जी भी हाई रहेगा। सो इट वॉज डे 31 ऑफ 100 डेज डेली हेल्दी हैक्स। फॉलो मी सो यू डोंट मिस द नेक्स्ट वन।